अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसा कहवा जो आप हर उम्र में इस्तेमाल कर सकते हैं। बुजुर्ग लोगों को भी बनाकर दे सकते हैं, बच्चों को भी बनाकर दे सकते हैं। इसका सर्दियों में बहुत ही फ़ायदा है। ये बहुत गर्म तासीर का होता है, इससे बच्चों को सर्दी बिल्कुल नहीं लगती। तो उसके लिए आपने 2 लौंग ले लेने हैं, 1 बड़ी इलायची ले लेनी है और 2 चुटकी के बराबर सौंफ ले लेनी है। तो चलिए अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। हमने एक बाउल लिया, अब हम उसमें 1 कप पानी ऐड करेंगे। साथ ही हम इसमें अपने बड़ी इलायची, सौंफ और लौंग ऐड कर देंगे। अब हमने इनको अच्छी तरह से पका लेना है जब तक ये हाफ कप ना रह जाए। यहाँ पर हमारा कहवा पकना शुरू हो गया है। इसका सौंफ का और इसमें जो हमने लौंग और बड़ी इलायची डाली थी उसका असर निकलना शुरू हो गया है। अब हम इसको हाफ कप तक, जब ये रह ना जाए तब तक पका लेंगे। इधर हमारा कहवा बिल्कुल पक के हाफ कप रह गया है। तो अब हम इसको 1 कप में निकाल लेंगे। तो इधर हमने अपना कहवा छानकर 1 कप में निकाल लिया है। अब हम इसमें हाफ टेबल स्पून शहद ऐड करेंगे। शहद बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इसको वैसे भी पी सकते हैं। इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है। सर्दियों में अगर किसी को नज़ला, ज़ुकाम किसी भी चीज़ की हो जाए तो ये आप कहवा बनाकर पिए तो आपको तकरीबन 1-2 घंटे में बिल्कुल असर नज़र आना शुरू हो जाएगा, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। आपने बच्चों को बिल्कुल कहवे का 1 चम्मच ही देना है क्योंकि इसकी तासीर बहुत गर्म होती है और बड़े हाफ कप पी सकते हैं। मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करना मत भूलें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।